गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ यू। हम क्या पढ़ रहे थे इसमें चैप्टर 5 पढ़ रहे थे जिसका क्या नेम है, फोनिक साउंड ऑफ ओ। फोनिक साउंड ऑफ ओ। हम क्या कर रहे थे, इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर कर रहे थे। क्या कर रहे थे, क्वेश्चन आंसर कर रहे थे। मेक 9 ओ साउंडिंग वर्ड फ्रॉम द फॉलोइंग लेटर। क्या करने हैं, 9 ओ साउंडिंग वाले लेटर राइट करने हैं। ओके, तो सबसे पहले क्या करेंगे, ओ डबल एल वाले, ओ डबल एल वाले, डब्ल्यू ओ डबल एल वूल, एस सी एच डबल ओ एल स्कूल, सी ओ डबल एल कुल, सी ओ डबल एल कुल। आगे किसके करेंगे, डबल ओ एन वाले, एन डबल ओ एन, नून, एम डबल ओ एन मून, बी डबल ओ एन बून। बाद में किसके करेंगे, डबल ओ के वाले, बी डबल ओ के बुक, बी डबल ओ के बुक, सी डबल ओ के कुक, एस डबल ओ के हुक। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, फिल द ब्लैंक्स टू मेक बोथ द वर्ड राइम विथ ईच अदर। ये क्या करने हैं, हमको वर्ड राइट करने हैं। ओके, तो इसमें क्या है, नून, मून, बून, डक, डोक, डी ओ सी के डोक। तो क्या आएंगे इसमें, सी ओ सी के कोक, एल ओ सी के लोक, एल ओ सी के लोक, कुल, डब्ल्यू ओ डबल एल वुल, एस सी एस डबल ओ एल स्कूल, एस सी एस डबल ओ एल स्कूल, बुक, कुक, लुक, नून, मून, बून, डोक, कोक, लोक, कुल, वुल, स्कूल। ओके, नेक्स्ट क्या करेंगे, कंप्लीट द वर्ड। इन वर्ड को क्या करेंगे, हमें कंप्लीट करेंगे। तो ये क्या है, बुक। तो यहाँ क्या लिखेंगे, डबल ओ, तो क्या हो गया, बी डबल ओ के बुक। ये क्या है, रोज। तो यहाँ क्या लिखेंगे, आर ओ एस ई रोज। क्या लिखेंगे, आर ओ एस ई रोज। ये क्या है, डोल, डी ओ डबल एल डोल, डी ओ डबल एल डोल। तो ये क्या हो गए, ये वर्ड क्या हो गए, कंप्लीट हो गए। क्या हो गए, कंप्लीट हो गए। ओके, तो आज आपको क्या करना है, आज आपको इन क्वेश्चन को अपनी बुक में, और जिनके पास बुक नहीं है उनको किस में करने हैं, उनको अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करने हैं। क्या करने हैं, अच्छे से राइट करने हैं। ओके, फिर इनको स्पीक करना है। क्या करना है, पहले अच्छे से राइट करना है, फिर इनको अच्छे से स्पीक करना है, और फिर इनको लर्न करने हैं। क्या करने हैं, फिर इनको लर्न करने हैं। ओके, तो ओके बच्चों, आज आप क्या करोगे, आज आप इनको अच्छे से स्पीक करोगे और अपनी नोटबुक में अच्छे से राइट करोगे, फिर इनको क्या करोगे, लर्न करोगे। ओके ओके बच्चों, आज के लिए इतना ही काफ़ी है। कल हम पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक। ओके, थैंक यू बच्चों।